अरे डॉक्टर साहब जल्दी चला, बहुत जोर जोर उनके खांसी होती है। चला तो ही यार खसियत बता है। उधर कहाँ खा सकते हैं डॉक्टर साहब? चला देखी कैसे हाल खसियत। रतिये से। अब डॉक्टर साहब देखा इनकी बहुत तेज खांसी आती है। का होई के बा इनका। डॉक्टर साहब का कैसे कोनो गोली थे 2 मिनट में सही हो जाए।